बैठ सुहेल भाई मैगजीन उठाओ वो कर इसकी है वो अच्छा होता है पिंच का बस मुबारक हो जनाब मुबारक हो एक मिनट अदील पे किथे गए ओ अदील पे इधर आओ ना जी इधर लाओ जी उस्ताद जी थे लाओ ये कितने महीने का जी हाँ अभी तू लम्बा ना कर रहा है अभी लम्बा ना करना तुम्बा किधर गया अच्छा सुहेल भाई आबे दे दे पीछे आ पीछे आ अपना दाम कोई नहीं बाहर आबे पीछे आ मार ना करो मारो अल्लाह पाक चल गया नसीब का दान दो फैसला कर सकता दो नहीं नहीं फैसला मैदान में दान चाहिए जी
पल्ले वाले चल ना आगे हो तुम इंजा गेरे बनन दाना जोड़े फिर कर करन आबे विचकार हो यार महीने भी दसना जी मलक उस तरफ आओ आबे तू अब आबे खड़ा अच्छा बजा के दिखा क्यों जी इन छोड़ के दिखा जो करके सद क्या तैयार हो दाड़े साहब ने नाम दुल्ला था नहीं ਤੈयाਰ ਕਿਸੇ ਗਿਆ दुल्ला हुन इथे पक्का छेड़ा ऐसे ताकि ਕੋਈ नहीं नजर कमजोर हो नहीं कोई गल नहीं है जिदा नहीं बात नहीं करता आज बार ऐसा थोड़ा बार बार छोटा तो बच्चा चल हुन बकरा कर बच्चा बकरे करे बकरे चलो जी करार होता है करार से होगी जी जी इंशाल्लाह प्रिंस आ जाओ तैयार हुए अच्छा भाग किधर गया जेड़े आ रहे यार एक बनाना जी इससे भी कार भाई साहब मैं आपको सेंड कर देता इधर आया तैयारी इधर पड़ेंगे सब किधर अली हूँ ये काशी आ गए माल इधर आ तो ये शब्द तक क्यों उधर आप किधर गया जेड़े आ रहे यार अबे दाओ ना हुन जेड़े आ रहे पेड़ च आ रहे बड़े चाल अशरफ ने कहा जी आओ जी नेक्स्ट जाओ इधर एक खेत इधर मैं इधर तक क्यों हमजा किधर गया बट भी तो देखना जी आबद भाई
आओ जी आबे ना काशी आबे दा एक मिनट जाओ जी आबे ध्यान हो गए ਇੱਥੇ ਬਣਵਾ ਲਓ ਬਸ ਬਸ ਇਹਦਾ ਹੀ ਬੰਦ ਹੈ ਬਸ ਜਿੱਥੇ ਹੀ ਬੰਦ ਹੈ ਰਸੀ ਮੋੜੋ ਰਸੀ ਮੋੜ ਕੇ ਚਾਲ ਸਹੀ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਬਸ